ये क्या दोस्तों, यहाँ पे क्या है दोस्तों? ये क्या दोस्तों, यहाँ तो स्टीमर है दोस्तों। और यहाँ पे एक मैन बैठा हुआ है दोस्तों, इसे चलाएगा दोस्तों। चलो चलो इसे चला के देखते हैं दोस्तों। और ये कैसे चलेगा दोस्तों? चलो चलो देखते हैं दोस्तों। ये हेलीकॉप्टर को मुझे पहले चला लेना होगा दोस्तों। ये क्या दोस्तों, कितना अच्छा चल रहा है दोस्तों। और ये शानदार और जानदार भी लग रहा है दोस्तों। और ये गाड़ी को देखते हैं दोस्तों, इसे इसको हटाने के बाद ये खुद ब खुद चलने लगेगा दोस्तों। चलो इसे हटाते हैं दोस्तों। ये क्या दोस्तों, ये तो नहीं चाहिए। ये क्या दोस्तों, कितना अच्छा चल रहा है दोस्तों। यहाँ पे हेलीकॉप्टर भी चलने लगा था दोस्तों। और ये क्या दोस्तों, हेलीकॉप्टर तो चल रहा है दोस्तों। और ये क्या दोस्तों, इसका पंखी भी घूम रहा है दोस्तों। और चलो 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 इसे भी चला के देखते हैं दोस्तों। ये क्या दोस्तों, कितना अच्छा चल रहा है दोस्तों। चलो चलो, ये क्या दोस्तों, कितना अच्छा चल रहा है। और ये शानदार और जानदार लग रहा है दोस्तों। ये देखो दोस्तों, कितना अच्छा चलता है दोस्तों। ये देखो दोस्तों, वाह। ये क्या दोस्तों, यहाँ पे तो जीप भी है दोस्तों। चलो चलो इसे चला। ये क्या दोस्तों, इसका तो चक्का ही उड़ जा रहा है दोस्तों। जीप तो ऐसे ही चलता है दोस्तों, इसका चक्का उठ जाता है दोस्तों। देखा दोस्तों, ये तो बहुत ही ज़्यादा शानदार और जानदार लग रहा है दोस्तों। ये क्या दोस्तों, यहाँ पे तो बेबी की रोने की आवाज़ आ रही है दोस्तों। चलो चलो देखते हैं दोस्तों, बेबी किस साइड है दोस्तों। इस साइड तो बेबी नहीं दिख रही है दोस्तों। यहाँ पे सुपरमैन है दोस्तों, और सुपरमैन के पास एक गन भी है दोस्तों। चलो चलो बेबी को ढूंढते हैं दोस्तों। बेबी किधर है, बेबी किधर है? ये क्या दोस्तों, यहाँ से आवाज़ें आ रही थी बेबी, और बेबी इसी साइड जो रही है दोस्तों। नो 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 नो, ये क्या, बेबी के सामने तो बहुत सारे जानवर आए हुए, और यहाँ पे बेबी को तो घेर लिए है दोस्तों। चलो चलो बेबी को मुझे बचाना होगा, नहीं तो ये सारे जानवर बेबी को खा लेंगे दोस्तों। चलो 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 चलो, मुझे ही कुछ करना पड़ेगा दोस्तों। और ये लोग यहाँ पे इतने सारे जानवर बेबी को क्यों घेर के रखे हो दोस्तों। चलो चलो, मैं पहले बेबी से बातें करता हूँ दोस्तों। बेबी, यहाँ पे क्या हो रहा है बेबी, बताओ तुम। ये क्या दोस्तों, बेबी तो कुछ बोल ही नहीं रही है। लगता है बेबी रोने में बेहाल हुई हुई है दोस्तों, और बेबी टेंशन में भी है। और ये बहुत सारे जानवर आए हुए हैं दोस्तों, और मुझे ही बेबी को बचाना होगा दोस्तों। चलो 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 दोस्तों। ये क्या दोस्तों, यहाँ पे तो गन है दोस्तों। और यहाँ पे देखो दोस्तों, यहाँ पे तो सुपरमैन है दोस्तों, और ये गन तो सुपरमैन का है। और मुझे तो सुपरमैन से परमिशन लेना होगा ये गन लेने के लिए। क्या सुपरमैन, ये गन को मैं लेके जा सकता हूँ? हाँ, लेते जा। ओके सुपरमैन, चलता हूँ लेके। चलो चलो, मैं तो सुपरमैन से गन तो ले लिया हूँ दोस्तों। और चलो चलो इसे उड़ा देता हूँ, ये सारे जानवर को दोस्तों। ये क्या दोस्तों, यहाँ तो ये जानवर है, पहले शेर को उड़ाने पड़ेगा दोस्तों। ढिचकों, बाघ को उड़ाते हैं दोस्तों, ढिचकों। और ये सारे जानवर को गिरा देता है, ढिचकों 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 ढिचकों। ये क्या दोस्तों, जिराफ तो मेरे गन में फंस गया है दोस्तों। कोई बात नहीं दोस्तों, ढिचकों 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 ढिचकों। दोस्तों ये क्या दोस्तों, सारे जानवर तो मर गए हैं दोस्तों, और मुझे सारे जानवर की जान नहीं लेनी चाहिए दोस्तों। मुझसे गलती हो गई है दोस्तों, मुझे माफ़ कर दो दोस्तों। और ये आप लोगों को शेयर पसंद आ रहा था, वीडियो को लाइक कर देना दोस्तों। और बेबी तो रो रही थी दोस्तों, आप लोगों को बेबी रोते हुए पसंद आई तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना। और आप लोगों को सारे खिलौने पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना दोस्तों। चलो बेबी को पहले मुझे, बेबी क्यों रो रही तो बताओ। ये सारे जानवर एक बार आके मुझ पे हमला कर दिया था। ओके बेबी, मैं तो तुम्हें बचा दिया हूँ, थैंक यू। बेबी तो मुझे थैंक यू कह रही है, कोई बात नहीं बेबी, चलो चलो चलो। ये सारे जानवर को यहाँ से हटा दो, मुझे डर लगता है। ओके बेबी, बेबी तो बोल रही है यहाँ जितने भी जानवर पड़े हुए हैं ये सारे जानवर को यहाँ से हटा दो। चलो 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 चलो, मुझे हटाना होगा दोस्तों। चलो चलो, मुझे यहाँ से पहले गाड़ियों लेके आना होगा दोस्तों। ये क्या, हेलीकॉप्टर को मुझे साइड कर लेना होगा दोस्तों, और ये गाड़ी को यहाँ से लेते आना होगा दोस्तों। चलो चलो लेके आते हैं दोस्तों। ये क्या दोस्तों, ये गाड़ी तो आ रहा है दोस्तों, और ये जा रहा है दोस्तों। देखा दोस्तों, ये गाड़ी तो चला गया है दोस्तों, और ये गाड़ी तो यहाँ पे पहुँच गया है दोस्तों। चलो चलो चलो, इसके अंदर ये जाली वाला गाड़ी है दोस्तों, और इसके अंदर सिर्फ बड़े बड़े जानवर को डालना होगा। नहीं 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 नहीं, मुझे छोटे जानवर को इसके अंदर डालना होगा दोस्तों। चलो चलो डाल लेते हैं दोस्तों। ये क्या दोस्तों, ये तो बाघ का बच्चा है दोस्तों, और ये जिराफ है दोस्तों। चलो चलो, इसको सारे अंदर रख देना होगा दोस्तों। ये क्या दोस्तों, मैं तो रख रहा हूँ दोस्तों। और ये जेबरा है दोस्तों। चलो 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 चलो, ये क्या दोस्तों, यहाँ तो बारहसिंगा है दोस्तों, और यहाँ पे एलिफेंट का तो बच्चा है दोस्तों, और यहाँ पे बकरी है दोस्तों, और यहाँ पे ये क्या दोस्तों, ये तो गेंडा है दोस्तों,
और ये क्या दोस्तों, ये भी बाघ का बच्चा है दोस्तों। और ये क्या है दोस्तों, यहाँ तो ऊँट भी है दोस्तों, इसे भी रख लेता हूँ दोस्तों। और ये क्या दोस्तों, ये तो भैंसा है दोस्तों, इसे भी रख लेना होगा दोस्तों। और यहाँ पे सारे जानवर को दूसरे वाले गाड़ी में रखना होगा दोस्तों। चलो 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 चलो, ये गाड़ी को यहाँ पे से लेते आते हैं दोस्तों। ये क्या दोस्तों, ये तो आ रहा है दोस्तों। ये क्या दोस्तों, ये तो आ गया है दोस्तों। ये देखो दोस्तों, यहाँ तो आ गया है दोस्तों। और चलो इसके अंदर तो मुझे रख लेना होगा दोस्तों। मुझे पहले बड़े बड़े जानवर को रखना होगा दोस्तों। देखा दोस्तों, बाघ को तो यहाँ पे रख लिए है दोस्तों। अब यहाँ पर से शेर को उठा लेना होगा दोस्तों, और इसे यहाँ पे रख देते हैं दोस्तों। और ये दोनों हाथी तो बड़ा है दोस्तों, हाथी को इसके अंदर रख लेते हैं दोस्तों, और शेर को इसके अंदर रख लेते हैं दोस्तों। और यहाँ से लेते चलते हैं दोस्तों। क्या दोस्तों, इसे तो लेके जा रहे हैं दोस्तों। चलो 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 चलो, पीपी पीपी, यहाँ पे तो आ गए हैं दोस्तों। और इसे यहाँ से गिरा देना होगा दोस्तों। बेबी के घर के बहुत दूर लेके चला आया हूँ दोस्तों, ये तो गिर ही नहीं रहा है दोस्तों। और मेरा चक्का भी उठ जा रहा है दोस्तों। मुझे इससे अपने हाथ से इसे निकालना होगा दोस्तों। क्या दोस्तों, इसे तो निकाल दिए हैं दोस्तों। क्या दोस्तों, ये तो मरा हुआ है दोस्तों, तब भी खड़ा हो जा रहा है दोस्तों। चलो चलो, कोई बात नहीं, इसे यहाँ पे रख देते हैं दोस्तों। और इसको कुछ चीज़ से झाँपना होगा दोस्तों। कोई बात नहीं दोस्तों, इसे नहीं झाँप पाएंगे दोस्तों। अब चलो चलो चलो, वो वाले गाड़ी को लेके आता हूँ दोस्तों। ये क्या दोस्तों, यहाँ पे ये गाड़ी तो है दोस्तों, और ये गाड़ी को लेके चला आए हैं दोस्तों। ये देख लो दोस्तों, यहाँ पे तो ये दोनों गाड़ियाँ आ गई है दोस्तों। अब इसके अंदर से भी मुझे निकाल लेना होगा दोस्तों। चलो चलो चलो, जल्दी जल्दी मुझे निकाल लेना होगा दोस्तों। ये क्या दोस्तों, मैं तो सारे बच्चे को निकाल रहा हूँ दोस्तों अपने हाथ से दोस्तों। मुझे डर नहीं लगता है दोस्तों जानवर से, और आप लोगों को भी नहीं डरना होगा दोस्तों, क्योंकि जानवर बेफालतू हमला नहीं करता है दोस्तों। चलो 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 चलो, ये सारे जानवर को यहाँ पे रख लेते हैं दोस्तों। अब चलो चलो, अब चलो यहाँ से चलते हैं दोस्तों। ये गाड़ी को पहले लेके जा रहे हैं दोस्तों। और चलो चलो, ये वाइट वाले गाड़ी को भी यहाँ से लेके चलते हैं दोस्तों। ये क्या दोस्तों, यहाँ तो आ गए हैं, बेबी के घर आ गए हैं दोस्तों। अब चलो, थैंक यू बेबी। बेबी तो मुझे थैंक यू कह रही है और मुझे बेबी कह रही है। कोई बात नहीं, मैं आपका दोस्त बनना चाहता हूँ। बेबी का मैं दोस्त बन गया हूँ आज से। चलो चलो, बेबी का मुझे मदद करना होगा। चलो बेबी, तुम्हें खिलौने चाहिए? हाँ, मुझे खिलौने चाहिए। चलो चलो, बेबी को मुझे खिलौने देना होगा। चलो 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 चलो, मैं अपना फेवरेट जीप दे देता हूँ बेबी को, क्योंकि ये जब भी चलता है चक्का उठा उठा के चलता है। चलो चलो, देखा दोस्तों, बेबी को तो मैंने दे दिया जीप दोस्तों। और बेबी को मुझे हेलीकॉप्टर देना होगा दोस्तों। ये क्या दोस्तों, ये हेलीकॉप्टर का तो पंख घूम रहा है दोस्तों। चलो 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 चलो, रुको दोस्तों, पहले इसके अंदर इसे चला कर देख लेते हैं दोस्तों, कितना अच्छा ये चलता है दोस्तों। ये क्या दोस्तों, कितना अच्छा चल रहा है दोस्तों। अब ये उड़ता भी है दोस्तों। ये क्या दोस्तों, देखो दोस्तों, और ये ज़मीन पे भी चलता है दोस्तों। और मैं अपना फेवरेट खिलौने बेबी को देने वाला हूँ, और मैं दे भी दिया हूँ दोस्तों। अब मेरा फेवरेट ये है दोस्तों, जिससे मैं अपने पानी में स्केटिंग करता हूँ दोस्तों। चलो चलो, ये बेबी को दे देता हूँ दोस्तों। ये देखो दोस्तों, ये तो चलता भी है दोस्तों। चलो इसे चला के दिखाते हैं दोस्तों। ठीक है दोस्तों, ये तो बहुत ही दूर चला गया है दोस्तों। चलो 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 चलो, इसे वापस लेते आते हैं दोस्तों। ये क्या दोस्तों, ये तो वापस आ गया है, और इसे बेबी को दे देता हूँ दोस्तों। और मुझे ये अपने स्पोर्ट कार भी दे देना होगा दोस्तों। और ये सुपरमैन को मुझे अब गन दे देना होगा दोस्तों, क्योंकि गन से मैं तो बहुत ही अच्छे काम किया हूँ दोस्तों। सुपरमैन थैंक यू। ओके, कोई बात नहीं सुपरमैन, तो कोई बात नहीं बोल रहा है। चलो चलो सुपरमैन, मैं डुगडुगी बजाऊँ? हाँ बजाओ। चलो तो मैं बेबी को इंटरटेन करता हूँ दोस्तों। डांस करो बेबी, बेबी डांस करो। ये क्या, मैं तो डुगडुगी बजा रहा हूँ और बेबी डांस करेगी दोस्तों। ये क्या, बेबी तो डांस कर रही है दोस्तों, और मैं तो डुगडुगी बजा रहा हूँ दोस्तों। चलो चलता हूँ दोस्तों। बेबी मैं जा रहा हूँ, कुछ बोलना चाहते हो बेबी? तुम तो बहुत सारे मुझे खिलौने दिए हैं, तो मैं तुम्हें आज थैंक यू कहने वाली हूँ। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, और वीडियो को भी लाइक कर देना। चलता हूँ बेबी, टाटा बाय बाय बेबी।